हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू बंटू टेक टिप्स। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में भी हम करने वाले हैं एक पीसी बिल्ड Ryzen के 5 1600 के साथ ही, जैसे कि मैंने प्रीवियसली करा था। बट यहाँ पे जो कंपोनेंट्स है वो कुछ आपको डिफरेंट देखने के लिए मिलेंगे, थोड़े और बजट प्राइस पॉइंट पे और थोड़े और बेटर। सो यहाँ पे फ्रेंड्स, इनकी जो अनबॉक्सिंग और रिव्यू है मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ मोस्ट ऑफ द कंपोनेंट की। अगर आपने चेकआउट नहीं करा है तो आई बटन पर क्लिक करके जो है आप वो वीडियोस को भी एक बार चेकआउट कर सकते हो। सो यहाँ पे फ्रेंड मैं स्टार्ट करता हूँ कैबिनेट से। जो कैबिनेट मैंने चूज करा है वो है सर्कल का CC821, जो कि एक बहुत अच्छा बजट कैबिनेट आ जाता है सर्कल की तरफ से। जहां तक फ्रेंड मदरबोर्ड की बात है तो ये भी आपको बजट में काफी अच्छा एसरॉक की तरफ से AB350M Pro 4 मदरबोर्ड मिल जाता है ओवरक्लॉकिंग जो है कैपेबिलिटी के साथ। जहां तक बात है फ्रेंड्स पावर सप्लाई की तो वो सिमिलर ही है कूलर मास्टर की मीन वेल 450 वॉट, जो कि आई थिंक मोर देन सफिशिएंट रहेगा हमारे सिस्टम को पावर करने के लिए। जहां तक फ्रेंड प्रोसेसर की बात है वो Ryzen का 5 1600X6 कोर 12 थ्रेड प्रोसेसर है। जहां तक फ्रेंड्स ग्राफिक्स कार्ड की बात है तो मेन चीज पिछली बार मैंने यूज करा था फ्रेंड्स MSI का OCV1 1063 GB वाला कार्ड। इस बार हम इस बिल्ड में यूज करने वाले हैं फ्रेंड्स Inno3D का GTX 1060 6 GB वाला ग्राफिक्स कार्ड। जहां तक फ्रेंड्स रैम की बात है तो आप देख सकते हो मैंने इस बार डिफरेंट यूज करी है G-Skill की Ripjaws 5 3000 मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी वाली 1 GB की रैम। एंड स्टोरेज में फ्रेंड्स इस बार, पिछली बार मेरे पास SSD नहीं थी तो इस बार हमने WD की ग्रीन 120 GB SSD भी ली है और साथ ही साथ WD Blue 1 TB हार्ड ड्राइव भी लिए है हमारे फर्दर एप्लीकेशन और सॉफ्टवेयर और गेम्स को इंस्टॉल करने के लिए। सो यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हो जो पूरा का पूरा बिल्ड है आज हम इन कंपोनेंट्स के साथ करने वाले हैं। जहां तक प्राइस पॉइंट की बात है फ्रेंड्स वो हमेशा की तरह मैं वीडियो के एंड में डिस्कस करने वाला हूं। तो चलिए फ्रेंड्स फिर बिना किसी देर के स्टार्ट करते हैं आज का ये पीसी बिल्ड। तो फ्रेंड्स यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल 3 मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट से, जो कि है फ्रेंड्स हमारा प्रोसेसर, मदरबोर्ड एंड रैम। इसको अगर आप कैबिनेट के बाहर ही असेंबल कर लेंगे तो आपको बाद में कैबिनेट में लगाने में ज़्यादा आसानी रहेगी और काफ़ी इजीली आप अपने केबल्स को उस पर मैनेज कर पाओगे। तो चलिए फ्रेंड्स फिर मैं अपने जो मदरबोर्ड है उसे बाहर निकाल लेता हूँ यहाँ पे, जो कि हमारा एसरॉक का AB350M Pro 4 जो है मदरबोर्ड है। यहाँ पे अच्छा हुआ एसरॉक ने गेमिंग नहीं ऐड करा है, हमेशा की तरह जो काफ़ी सारे लोग ऐड करते रहते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मदरबोर्ड पे प्रोसेसर लगाने से पहले हमें प्रोसेसर को भी तो बॉक्स से बाहर निकालना पड़ेगा, तो इसको एक मिनट में जो है साइड में रख लेता हूँ। तो यहाँ पे जो प्रोसेसर है उसको मैं ओपन कर लेता हूँ फ्रेंड्स।
सो फ्रेंड्स अब यहाँ पे देख सकते हो जो पीसी बिल्ड है वो हमने कंप्लीट कर लिया है। सो फ्रेंड्स अब एट लास्ट बात कर लेते हैं प्राइस पॉइंट के बारे में। तो यहाँ पे जो प्राइजेस है कुछ मैंने कंपेयर करके रखे हुए हैं। तो फ्रेंड्स अगर मैं बात करता हूँ विदाउट जीएसटी की, तो वो आप सामने देख सकते हो प्राइसेस। मैं बात करूँगा फ्रेंड विद जीएसटी के, यानी जो टोटल प्राइस पॉइंट है वो हमें कितना पड़ा है। यहाँ पे जहाँ तक फ्रेंड प्रोसेसर की बात है वो AMD का Ryzen 5 1600 है। ऑब्वियसली जो मैंने पहले यूज़ करा था वही 11,500 रुपीज़ में ही आता है, लगभग सिमिलर ही प्राइस है। यहाँ पे मदरबोर्ड है वो मैंने डिफरेंट यूज़ करा था फ्रेंड, एस्ट्रॉक का AB350 Pro 4, जो कि काफ़ी अच्छा एक ओवरक्लॉकिंग मदरबोर्ड है, जो मुझे परचेज करने में पड़ा फ्रेंड 7,400 रुपीज़ का। यहाँ पे मैं बात करूँ अगर फ्रेंड रैम की, तो वो है G-Skill की Ripjaws 8 GB 3000 मेगाहर्ट्ज़ की। इसका प्राइस पॉइंट है एग्जैक्टली 6,000 रुपीज़ के आसपास। और यहाँ पे जो ग्राफिक्स कार्ड हमने यूज़ करा है फ्रेंड्स वो है Inno3D का 1066 GB का कार्ड, आई थिंक, जो कि मोर देन सफिशिएंट रहेगा आपकी हाई एंड गेमिंग्स के लिए। एंड आपकी जो प्रोडक्टिविटी का कोई भी काम, एडिटिंग वगैरह का, आप काफ़ी इजीली इस पर कर सकते हो। और 6 GB की रैम काफ़ी हद तक आपको फ्यूचर प्रूफ भी दे देता है। तो यहाँ पे ये ग्राफिक कार्ड हमने परचेज करा है फ्रेंड लगभग 23,800 रुपये के आसपास। बाकी सारे जो कंपनीज हैं MSI, Asus वगैरह, उसमें काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली इस वक्त पे चल रहे हैं। तो मेरे हिसाब से सबसे चीपेस्ट कार्ड मुझे Inno3D का 23,800 में ही मिल रहा था। 1 TB की WD ब्लू हार्ड ड्राइव है वो है 3,000 आई थिंक 300 रुपीज़ की। और जो 120 GB की WD ग्रीन SSD है वो हमें पड़ी है 1950 रुपीज़ की। और जो कूलर मास्टर की मीनवेल 450 वाट पावर सप्लाई है उसका प्राइस है 3,158 रुपीज़। और जो ये कैबिनेट है फ्रेंड सर्कल का CC821, ये हमें पड़ा है 3,300 रुपये के आसपास। अगर मैं इसे टोटल प्लस कर लेता हूँ अमाउंट को फ्रेंड, तो आ जाता है लगभग 60,000 रुपीज़ के आसपास। तो इसमें फ्रेंड्स कोई मॉनिटर, माउस और कीबोर्ड इंक्लूडेड नहीं है, जस्ट कैबिनेट और इंटरनल पार्ट्स हैं वही, हमें पूरा का पूरा 60,000 रुपीज़ के आसपास पड़ जाता है। यहीं पे अगर फ्रेंड्स अगर आप GST हटा देते तो लगभग 51,000 रुपये के आसपास आपको ये बिल्ड पड़ता, बट क्या करें GST देनी पड़ती है तो प्राइस बढ़ जाता है। तो फ्रेंड्स यही था ओवरऑल इसका प्राइस पॉइंट, और आई थिंक नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसके बेंचमार्क रिजल्ट दिखा दूंगा। सो मैं होप करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक बटन दबा के मुझे जरूर बताइएगा। अगर आपको किसी वजह से पसंद नहीं आई तो डिसलाइक बटन भी आप दबा सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, और उससे भी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स बेल आइकन को हिट करना, ताकि नेक्स्ट टाइम वीडियोस आए तो आप अपडेटेड रहें। फिर मैं मिलता हूँ फ्रेंड्स आपसे ऐसी किसी हो सके तो अगले पीसी बिल्ड में, नहीं तो टेक वीडियोस तो मैं आपके लिए लाता ही रहूँगा।